हेलो बच्चों, रजनी किड्स क्लास पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको बर्ड्स के नेम इंग्लिश में बताऊंगी। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं। अमिंग बर्ड, स्पैरो, बी ईटर, किंगफिशर, इंडियन रोलर, रोस्टर, क्वेल, वुडपिकर, मैना, स्वान, पिजन, ओरनबिल, डक एंड नाइट एंजल, फाल्कन, पेंगुइन, कीवी, मकाऊ, करो, पार्ट्रिज, पिकॉक, आउल, इरोन, टर्की, हुप हुप, ईगल, पैरेट, कोयल और फ्लेमिंगो, वल्चर, स्ट्रोक, ऑस्ट्रिच, इमू। बाय बाय।